हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर चैनल। आज मैं एक हमदर्द की गले ख़राब की एक दवाई आती है स्वालीन, काफ़ी लोगों ने सुना होगा। उसके बारे में मैं आपको उसके बेनिफिट्स बताने वाला हूँ। जैसा कि ये मैं बता चुका हूँ कि हमदर्द बनाता है, ये एक यूनानी मेडिसिन है। यूनानी मतलब जिसका ओरिजिन ग्रीक ओरिजिन है, पर बाद में ये फेमस हुई अरबिक और पर्शियन कंट्रीज़ में। उससे ये जैसी इंडिया में आई, इसकी जो विधा थी एकदम जस्ट एट पार विद आयुर्वेदिक मेडिसिन होती है। ये गले खराब, कोल्ड, ब्रोंकाइटिस और जो होर्सनेस और कोर्सनेस गले खराब के दौरान आपके गले के अंदर होती है, उसको वो ठीक करता है। इस बॉटल के अंदर 60 टैबलेट्स होती हैं और इसका रेट जैसे आप देख सकते हैं 65 रुपीज़ है। इसके अंदर बेसिकली यूज़ किया जाता है तुलसी को। तुलसी एक एंटीसेप्टिक है, वैसे भी ये एक हमारी इम्यूनिटी को बढ़ाती है। आजकल लोग तुलसी ड्रॉप्स भी ले रहे हैं। ये तुलसी जो है ये एंटीसेप्टिक है, जो कफ में आपको हेल्पफुल रहती है। इसमें मुलेठी जैसे हम कई बार गला ख़राब होता है तो हम ड्राई मुलेठी भी, उसकी स्टिक भी गले में रख लेते हैं गले को आराम दिलाने के लिए। ये एक्ट करती है एज ए डेमिकुलेंट एंड सकुलेंट, मतलब कि आपके गले में जो आपकी जो चेस्ट में बलगम है उसको बाहर निकालने में हेल्प करती है, और जो इन्फ्लेमेशन होती है थ्रोट की उसको कम करती है। और एक बनासा, ये बनासा जो होता है ये आपकी होर्सनेस जो वॉइस की होती है उसको कम करता है। और लेना बड़ा ही सिंपल है, बहुत ही अच्छी दवाई है, एकदम रामबाण इलाज है। कफ, कोल्ड, नाक बंद होना, ब्रोंकाइटिस में बच्चों को भी दे सकते हैं, बच्चों को और बड़े जैसे हैं। रोज़ 3 टाइम एक गोली ले लें इसकी, और काफ़ी मीठी भी होती है और टेस्ट भी अच्छा होता है इसका। काफ़ी स्वादिष्ट लगती कई बार खाने में। शुरू में बच्चों को टेस्ट अच्छा नहीं लगेगा, टेस्ट बनाना पड़ता। बहुत अच्छी मीठी गोली होती, कहने का मतलब ये है कि टेस्ट होता है इसका। अगर फिर भी नहीं फ़र्क पड़ता तो इसका हम क्या कर सकते हैं कि 4 गोली लेके अच्छी तरह पीस लें उसको, और रात को सोने से पहले 1/4 या आधा कप पानी में उसको अच्छी तरह घोल ले, जो पीसी हुई हमारी 4 गोलियां हैं, और उसका एक काढ़ा सा बन जाएगा जब अच्छी तरह हम मिक्स करेंगे। और उसको गरम सिप करें तो आपका जितना भी सुबह उठने पर आपकी जो चेस्ट में जमावट होगी बलगम की या स्प्यूटम की, रेशा की, वो सब निकल जाएगी और गला आपका काफ़ी क्लियर रहेगा। और बाकी ये सब लोग और भी मेडिसिन लेते हैं, उनके साइड इफ़ेक्ट बहुत होते हैं, पर इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। ये देखिए, ये गोलियां मैंने बाहर निकाल ली है, कुछ ऐसी होती हैं ये गोलियां, वेरी स्वीट एंड गुड टू टेस्ट। ये देखिए, जैसा कि मैं पहले भी बता चुका हूँ, इसकी डोजेज वही है। 3 गोलियां मतलब 3 टाइम्स अ डे लेनी है। आप इसको सक कर सकते हैं, आराम से मुंह में रख सकते हैं। इससे आपका गले को स्मूथनेस मिलेगी, बहुत बेटर फील करेंगे आप। और जैसा पहले भी बताया कि इसको आप एज अ काढ़ा भी ले सकते हैं रात को सोने से पहले। सो आई होप आपको ये मेरा छोटा सा बिल्कुल अच्छा सा एक बेनिफिट्स जो स्वालिन के मैंने बताए हैं वो आपको पसंद आएंगे। एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग। डू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब आवर चैनल। थैंक यू सो मच।